हेलो दोस्तों, आप सभी को यू आर मैथ मस्ती परिवार में बहुत बहुत स्वागत है। आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं रीजनिंग का जो चैप्टर है फिगर काउंटिंग, और फिगर काउंटिंग का जो पहला पार्ट में हमने पढ़ाई थी ट्रिंगल का मतलब त्रिभुज। अब त्रिभुज दिया हुआ है, उसको गिनना होता है कि इसमें कितना त्रिभुज है। तो हमने पार्ट 1 में जो है पूरा त्रिभुज कंप्लीट किए थे। आज जो देखने के लिए जा रहे हैं पार्ट 2, और पार्ट 2 में जो देखेंगे हम स्क्वायर का मतलब होता है वर्ग, और दी हुई संख्या में कितना वर्ग है वो आपको निकालना है। चलिए आज में स्टार्ट करते हैं वर्ग को। फिगर काउंटिंग में दूसरा पार्ट जो है आपका स्क्वायर है। क्या है आपका? स्क्वायर का मतलब हो गया आपका वर्ग। क्या हो गया स्क्वायर का मतलब? वर्ग। और आज हम वर्ग में देखेंगे कि हम किसी भी पिक्चर दिया हुआ है तो उसको हम बहुत जल्दी कैसे निकाल पाते हैं। आइए हम पहला क्वेश्चन थोड़ा लेके चलते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर 1 में देखते हैं। पहले हम थोड़ा सा छोटा क्वेश्चन लेके चलते हैं। कह रहा है इसमें कितना वर्ग होगा। अगर आप शुरुआत में तैयारी कर रहे होंगे तो डायरेक्ट आप गिन दीजिएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, और ऑप्शन भी 16 रहता है तो 16 मार देते, आंसर आपका गलती हो जाएगा। क्योंकि हमको वर्ग निकालना है, मतलब पिक्चर बना के वर्ग निकालना है। तो आज हम उतना गिनेंगे नहीं, हम जो बताएंगे कि एग्जाम के अनुसार देखते हुए कि स्पीड में किस तरह जो है वर्ग निकाला जाता है। तो कुछ नहीं है, सिंपल है, और सिंपल थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा तो अनपढ़ आदमी भी इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकता है। कुछ नहीं करना है, जितना दिया हुआ है रो और कॉलम उसको आराम से लिख दीजिए। 1 2 3 4, फिर यहाँ करिए 1 2 3 4। क्लियर? यहाँ तक तो किसी को दिक्कत नहीं होगा, किसी को पेट में दर्द नहीं। चलिए अब इसको हम वर्ग कैसे निकालें। सबसे पहले लिख लेना है 1 2 3 4, 1 2 3 4। अब क्या करना है, आइए अब आंसर आपका बन गया। अब क्या करना है, कोना कोनी गुना करना है। लास्ट में क्या है? 4, यहाँ भी लास्ट में क्या है? 4। तो 4 गुने 4 बराबर कितना? 16। कोई दिक्कत? अब 4 का तो काम खत्म हो गया, अब काम किसका? 3 और 3 का। तो कह सकते हैं 3 गुने 3 बराबर कितना? 9। अब काम किसका? 2 गुने 2, तो 2 गुने 2 बराबर कितना? 4। अब काम किसका? 1 गुने 1, तो कह सकते हैं 1 गुने 1 बराबर कितना? 1। अब कह रहा है टोटल वर्ग कितना होगा, टोटल स्क्वायर कितना होगा। कुछ नहीं करना, आप जोड़ दीजिए। 16 9 25, 25 4 29, 29 1 30। यही तो आपका आंसर है। क्या है? यही तो आपका आंसर है। एक बार और देखते हैं। जो पिक्चर दिया हुआ है आराम से देख लीजिए, उसको लिख दीजिए 1 2 3 4, 1 2 3 4। अब कोना कोनी गुना कर दीजिए। 4 गुने 4 बराबर 16, 3 गुने 3 बराबर 9, 2 गुने 2 बराबर 4, 1 गुने 1 बराबर 1, और सबको जोड़ दिए, आंसर क्या गया आपका? 30। क्लियर यहाँ तक? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में आपका कह रहा है, सेम टू सेम क्वेश्चन दे रहे हैं, थोड़ा दिमाग लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर 2 जो है आपका, अब कह रहा है कि वर्ग कितना होगा। अब पूछ रहा है कि वर्ग कितना होगा। कुछ नहीं करना है, जैसे बताए थे वैसे सेम टू सेम करना है।
लिख देना है 1 2 3 4 5 6। 1 2 3 4 5। आप कहिएगा सर उस समय तो दोनों समान समान था, अब वो दोनों तो अंतर है, रो और कॉलम दोनों अलग अलग नहीं है, दोनों अलग अलग है। पहले तो दोनों समान था, अब तो अलग अलग है। अब क्या करेंगे? कुछ नहीं करना है, जो नियम बताए थे वही नियम यहाँ भी काम करेगा। आराम से कोना कोनी लेके चलना है। अब कहिए क्या होगा? तो 5 गुने 6 कितना? 30। फिर क्या होगा? 4 गुने 5, 4 गुने 5 कितना? 20। अब क्या होगा? 3 गुने 4 कितना? 12। फिर क्या हो जाएगा? 2 गुने 3, 2 गुने 3 बराबर 6। अब क्या हो जाएगा? 1 गुने 2, 1 गुने 2 बराबर 2। और जो बच गया जय श्री राम, उससे कोई मतलब नहीं। आप आराम से जोड़ लीजिए। 30 प्लस 20 50, 50 प्लस 12 कितना? 62, 62 प्लस 6 68, 68 प्लस 2 कितना? 70। आंसर आपका कितना हो जाएगा? 70। क्लियर? हमें विश्वास है कि यहाँ तक जो है आप लोगों का 100% दिमाग में घुस गया होगा। चलिए अगला देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। आसान है कि आसान इसलिए है कि फिगर काउंटिंग करना सबसे आसान है। अब थोड़ा दिमाग लगाइएगा तो आंसर जो है सेकेंडों में आ जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर 3 में करा है। थोड़ा 3 को हम थोड़ा बेसिक देखेंगे, गिना कैसे जाता है। मान लीजिए पिक्चर आपका इस तरीका से दिया हुआ है। आप तो जान ही गए हैं कि बड़ा से बड़ा का स्क्वायर कैसे निकालेंगे। अगर ऐसा हो तो सिंपल में कैसे हम गिनेंगे? सबसे पहला फार्मूला तो आप वो वाला लगा सकते हैं, और दूसरा ये बता रहे हैं कि आप जो है मतलब दिमाग से कैसे गिनिएगा। आप कह सकते हैं कि एक पिक्चर एक स्क्वायर तो आपका एक है, ये पहला स्क्वायर है, ये दूसरा स्क्वायर है, ये तीसरा स्क्वायर है, एक चौथा स्क्वायर है, एक बड़का भी स्क्वायर है। इसका मतलब टोटल कितना? 5। टोटल कितना? 5। और हम जो बता रहे हैं मेथड, उसका भी आप उपयोग कर सकते हैं। 1 2 1 2 बताए कोना कोनी गिना। 2 गुने 2 बराबर 4 प्लस 1 गुने 1 बराबर 1। तो आंसर कितना? 5। मतलब बेसिक्स आप गिन सकते हैं। 1 2 3 4, एक बड़ा वाला क्या हो गया? 5। अगर आप जो मेथड बताए हैं आराम से लिखिए 1 2 1 2 2 2 4 1 1 1 4 1 5। क्लियर यहाँ तक आप सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी में थोड़ा ट्विस्ट करते हैं। 4 नंबर में देखते हैं। अब इसमें कह रहा है थोड़ा ऐसे दे दिया आपका कि आप बताइए कितना वर्ग होगा, कितना वर्ग होगा। तो आप कह सकते कि बड़ा वाला में तो 5 था ही, एक यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ लेके देखिए 1 2 3 4 है, एक ये वाला ये, तो 5 बड़का वाला में भी अब 5 है, छोटका वाला 5 प्लस 5 आंसर कितना हो जाएगा आपका? 10। आंसर कितना हो जाएगा आपका? 10। यहाँ तक तो क्लियर है सबका? चलिए आगे चलते हैं। पाँच नंबर देखते हैं। थोड़ा धैर्य बांध के रखना है। 5 नंबर सेम टू सेम है, कुछ करना नहीं है ज़्यादा। आपको देखने से ही पता चल गया होगा कि कितना वर्ग होने वाला है, कितना वर्ग होने वाला है। अब बताइए कितना वर्ग होगा। सिंपल है, कोई ज़्यादा समस्या नहीं है।
बताए हैं कि 5 इसमें भी होगा, 5 इसमें भी होगा, एक बड़का वाला ये और एक बड़का वाला ये। तो टोटल कितना, 5 + 5 10, 10 1 11, 11 1 12। आंसर कितना हो जाएगा आपका 12। टोटल वर्ग कितना 12। क्लियर यहाँ तक सबका। चलिए आगे चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहा है आपको कि इसमें कितना वर्ग होगा, इसमें कितना वर्ग होगा। बहुत आदमी को लगता होगा कि 5 इसमें है और 5 इसमें है तो टोटल 10 कर देंगे। नहीं, क्योंकि इस पिक्चर को ऐसे करके देखा जाए तो इसमें तो 5 होगा ही। क्या होगा 5। अगर इस पिक्चर को ऐसे करके देखा जाए तो इसमें भी 5 होगा। लेकिन ये जो पिक्चर है, ये जो पिक्चर है 2 बार गिना गया। कितना बार गिना गया है 2 बार। तो इसका मतलब पिक्चर तो एक ही होगा। पिक्चर तो एक ही होगा। तो कह सकते हैं 5 + 5 10। और क्योंकि एक पिक्चर को 2 बार गिन लिए तो एक घटाना पड़ेगा। आंसर कितना हो जाएगा आपका 9। कितना आंसर हो जाएगा आपका 9। क्लियर यहाँ तक। चलिए आगे भी बढ़ते हैं। इसी पिक्चर को थोड़ा और आगे बढ़ा लेते हैं। क्या करते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ा लेते हैं। इसी पिक्चर को थोड़ा और आगे बढ़ा लीजिए। अब बताइए कितना होगा। कह सकते हैं 5 इसमें भी होगा, 5 इसमें भी होगा, 5 इसमें भी होगा। लिख सकते हैं 5 इसमें भी 5 और इसमें भी 5। तो 5 + 5 + 5 कितना हो गया आपको 15। लेकिन कह सकते हैं कि इस 2 पिक्चर जो है, ये 2 पिक्चर, ये वाला और ये वाला कितना बार गिन लिए हैं तो 2 बार गिने। कितना बार, इसको भी 2 बार गिने, इसको भी 2 बार गिने। तो कितना पिक्चर घटेगा तो 5 या 15। कितना 15। लेकिन इसको 2 बार गिने इसलिए 2 घटा देंगे। तो आंसर कितना हो जाएगा आपका 13। कितना आंसर होगा आपका 13। चलो अगला क्वेश्चन पे चलते हैं हम। अगला क्वेश्चन में ये है अगला क्वेश्चन जो है आपका कह रहा है कि इसमें कितना वर्ग होगा। आपका सिंपल है, एक वर्ग ये होगा, एक वर्ग ये होगा। तो आंसर कितना हो जाएगा 2। चलो आगे चलते हैं थोड़ा। सबको मालूम है कि इतना वाला में कितना होगा 5। एक पिक्चर और बढ़ा दिया गया है तो इसमें कितना हो जाएगा 5। तो ये हो गया, एक ये बढ़ गया। तो आंसर कितना हो जाएगा आपका 6। आगे चलते हैं फिर। क्योंकि जितना भी क्वेश्चन है थोड़ा दिमाग लगाने के बाद जो है, हर एक क्वेश्चन में कुछ नहीं है, केवल थोड़ा आपका नज़रिया बदलने का तरीका। अगर नज़रिया बदल दिए तो आंसर आपका जो है तुरंत आ जाएगा। अब आखिरी क्वेश्चन दिया हुआ है, थोड़ा दिमाग भी आप लोग को लगाना है।
चलिए अब बताइए क्या होगा। तो कह सकते हैं 5 बड़ा वाला में 5 5 2 9 10, 10 11 11 1 12, तो आंसर कितना 12। क्लियर है सबका। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब जितना आपने पढ़े हैं उसका एक बार मेमोराइज करने की बात है। आप मेमोराइज पूरा कीजिए जितना पढ़े हैं उसको। सबको मालूम होगा कि इसको हम कैसे निकालते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा और ट्विस्ट कर रहा है। थोड़ा और ट्विस्ट। अब आप बताइए कि इसमें कितना आंसर होना चाहिए, इसमें कितना आंसर होना चाहिए। बताए थे कुछ नहीं करना, आराम से 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, वही बात। 5 25, 4 चौके 16, 3 तिया 9, 2 दूना 4, 4 एक 4, टोटल कितना 25 प्लस 16, 25 दूना 50, टोटल कितना 25 दूना 50 और 55, कितना हो जाएगा 55। और 5 इसमें होगा, 5 इसमें होगा, 5 इसमें होगा, 5 इसमें होगा, तो 5 इसको भी काउंटिंग, 5 ये भी, 5 ये भी, 5 ये भी, 4 5 6 20, आंसर कितना 75। क्लियर। चलिए अगला चलते हैं। यहाँ तक आप लोग समझ में आ गया होगा, क्योंकि रीजनिंग जो है कोई बड़ा सब्जेक्ट है नहीं, थोड़ा दिमाग लगा। रीजनिंग का मतलब होता है तर्कशास्त्र। आप अपने तर्क के अनुसार कितना जल्दी आप निकाल सकते हैं। अब लास्ट क्वेश्चन करा रहे हैं, एक ही क्वेश्चन है, लास्ट है, थोड़ा आप लोग भी दिमाग लगाइएगा। चलिए फिर आपको इस तरीका से दिया हुआ है। अब बताएं कि इसमें कितना वर्ग होगा, इसमें कितना वर्ग है। कुछ नहीं करना है, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6, कोना कोनी गुना करना है। 4 गुने 5, 4 गुने 6, 6 चौके 24, 3 गुने 5 15, 2 गुने 4 8, 1 गुने 3 बराबर 3। बाकी जो बच गया अकेला बेचारा क्या करेगा, अकेला अपना अकेला रह जाएगा। अब कह सकते हैं कि 9, 4 + 5 9, 9 8 17, 17 3 20 के शून्य हाथ में 2, 2 2 4 1 5, 50 तो ऐसे हो गया। और इस वाला पिक्चर में थोड़ा देखिए, 5 तो ऐसे करके होगा, 5 1 6, ये 6 ये 6 ये 6, 6 3 18, आंसर कितना 68। और हमें विश्वास है कि जितना क्वेश्चन करवाए हैं 100% आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सबसे पहले तो लाइक करिए, उसके बाद शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि आप लोग जब सब्सक्राइब कीजिएगा तब ही हम जो है पूरा जो है 6 महीना 7 महीना पूरा जो वीडियो पूरा जो सिलेबस ख़त्म कर पाएंगे। क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा, जब देखने वाली की संख्या ज़्यादा होगा तब ही हमारे मन का जो हौसला बढ़ेगा और हम जो है इससे भी अच्छा से अच्छा वीडियो डालना स्टार्ट करेंगे। क्योंकि मैथ और रीजनिंग का सिलेबस जो है बहुत बड़ा है,
कम से कम 500 से लेकर 600 तक वीडियो डालेंगे, बनाएंगे इसमें, पर डेली 2 वीडियो चढ़ाएंगे, तब जाके ये ख़त्म होगा। थैंक यू। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।